ऊर्ध्वमुख श्वानासन का अभ्यास कर सके। टेबल टॉप पोजीशन पे आ गए ऐसे, और अपने थाई को मैट पर रखा एंड आर्च योर बैक। घुटना देखिए भी मैट पर नहीं है, चेस्ट बाहर पुश कर रही हूँ ऐसा, छाती पूरी खुल गई है, पूरी स्पाइन पर इसका इफेक्ट महसूस कर रहे हैं। और सांस को छोड़ दीजिए। ये अभ्यास करने के बाद भी अपने दोनों घुटनों को अलग करें, अपने हाथ को इस तरीके से स्लाइड करें मैट पर और हेड को ड्रॉप करें जिससे स्पाइन को आराम मिले ऐसा।